पापा मुझे कब शादी करवाओगे? अब मैं जवान हो गया हूँ, मेरी शादी करवाओ। दिसंबर भी चला गया, अब तो जनवरी आ गया है। मुझे अकेले नींद नहीं आती रात को। तुम अकेले ठीक हो नालायक, तुम खुदरी हो। कब चलोगे? मुझे चक्कर लगाने के लिए बाहर लेके जाओगे शहर? जल्दी आ जाएंगे, तू बस रुक। हर बार कहते हो, देखो अब मेरा पेशेंस खत्म हो रहा है। आज जरूर, आज जरूर। चलो फिर सही।